प्यारे बच्चों, देखो वेनिला आइसक्रीम। वेनिला आइसक्रीम को हिंदी में वेनिला आइसक्रीम कहते हैं। ये सफेद और मीठी होती है। वेनिला आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो चॉकलेट आइसक्रीम। चॉकलेट आइसक्रीम को हिंदी में चॉकलेट आइसक्रीम कहते हैं। इसमें चॉकलेट का स्वाद होता है। ये है चॉकलेट आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम। स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम को हिंदी में स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम कहते हैं। ये गुलाबी और मीठी होती है। स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो मैंगो आइसक्रीम। मैंगो आइसक्रीम को हिंदी में आम आइसक्रीम कहते हैं। ये गर्मियों में बहुत पसंद की जाती है। आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो बटरस्कॉच आइसक्रीम। बटरस्कॉच आइसक्रीम को हिंदी में बटरस्कॉच आइसक्रीम कहते हैं। इसमें कुरकुरे टुकड़े होते हैं। आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो कुल्फी आइसक्रीम। कुल्फी आइसक्रीम को हिंदी में कुल्फी कहते हैं। ये गाढ़ी और मलाईदार होती है। ये है कुल्फी आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो पिस्ता आइसक्रीम। पिस्ता आइसक्रीम को हिंदी में पिस्ता आइसक्रीम कहते हैं। इसका रंग हल्का हरा होता ये है। है पिस्ता आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो ब्लैक करंट आइसक्रीम। ब्लैक करंट आइसक्रीम को हिंदी में ब्लैक करंट आइसक्रीम कहते हैं। ये बैंगनी रंग की होती है। ब्लैक करंट आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो कुकीज एंड क्रीम आइसक्रीम। कुकीज एंड क्रीम आइसक्रीम को हिंदी में कुकीज क्रीम आइसक्रीम कहते हैं। इसमें बिस्कुट के टुकड़े होते हैं। आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो मिंट चॉकलेट आइसक्रीम। मिंट चॉकलेट आइसक्रीम को हिंदी में पुदीना चॉकलेट आइसक्रीम कहते हैं। ये ठंडी ठंडी लगती है। आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो कॉफी आइसक्रीम। कॉफी आइसक्रीम को हिंदी में कॉफी आइसक्रीम कहते हैं। इसमें कॉफी का स्वाद होता है। ये है कॉफी आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो कैरेमल आइसक्रीम। कैरेमल आइसक्रीम को हिंदी में कैरेमल आइसक्रीम कहते हैं। यह मीठी और चिकनी होती है। कैरेमल आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो रेनबो आइसक्रीम। रेनबो आइसक्रीम को हिंदी में रेनबो आइसक्रीम कहते हैं। इसमें कई रंग होते ये हैं। है रेनबो आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो टूटी फ्रूटी आइसक्रीम। टूटी फ्रूटी आइसक्रीम को हिंदी में टूटी फ्रूटी आइसक्रीम कहते हैं। यह रंगीन और चटपटी होती है। टूटी फ्रूटी आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो ब्लूबेरी आइसक्रीम। ब्लूबेरी आइसक्रीम को हिंदी में ब्लूबेरी आइसक्रीम कहते हैं। इसका स्वाद हल्का खट्टा होता है। ये है ब्लूबेरी आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो ऑरेंज आइसक्रीम। ऑरेंज आइसक्रीम को हिंदी में संतरा आइसक्रीम कहते हैं। यह ताजगी देती है। ये है संतरा आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो पाइनएप्पल आइसक्रीम। पाइनएप्पल आइसक्रीम को हिंदी में अनानास आइसक्रीम कहते हैं। ये खट्टी मीठी होती है। ये है अनानास आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो चोको चिप आइसक्रीम। चोको चिप आइसक्रीम को हिंदी में छोको चिप आइसक्रीम कहते हैं। इसमें चॉकलेट चिप्स होते हैं। ये है चोको चिप आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो फलूदा आइसक्रीम। फलूदा आइसक्रीम को हिंदी में फालूदा आइसक्रीम कहते हैं। ये बहुत ठंडी लगती है। ये है फलूदा आइसक्रीम। प्यारे बच्चों, देखो कसाटा आइसक्रीम। कसाटा आइसक्रीम को हिंदी में कसाटा आइसक्रीम कहते हैं। इसमें कई फ्लेवर होते हैं। ये है कसाटा आइसक्रीम। आज हमने 20 आइसक्रीम के नाम सीखे। आपको कौन सी आइसक्रीम सबसे ज्यादा पसंद आई?
बताइए।